हंसना मना है। मेरा जाना फैसलाबाद हुआ तो एक रिक्शे से पूछा, घंटाघर जाना है, कितना किराया है? रिक्शे वाला 250 रुपये। मैंने कहा, भाई ये तो घंटाघर खड़ा है। रिक्शे वाला, वीरे ध्यान से कहीं हाथ ही ना लग जाए। जोक, शादी से पहले लड़कियों के पर्स में परफ्यूम, चॉकलेट, सुर्खी, लिपस्टिक, और शादी के बाद पैम्पर, खांसी की दवाई, 3-4 बच्चों की शलवारें, फीडर। हंसना मना है। लड़का, आई लव यू। लड़की, मैं चाहती हूँ कि तुम मुझे जरा खतरनाक अंदाज में प्रपोज करो। लड़का, ओके। लड़का, कि तुम मेरे बच्चों को तुम्हारा जनाजा उठाने का मौका दोगे? जो बीवी ने सुबह सुबह शोहर को जगाते हुए कहा, वो मौलाना साहब जिन्होंने हमारा निकाह पढ़ाया था वो फौत हो गए। शोहर ने करवट बदलते हुए कहा, बेशक अल्लाह बेहतर इंसाफ करता है। हंसना मना है। गुल खान का सर फट गया, डॉक्टर के पास गया दिखाने और महर पट्टी करवाने। डॉक्टर, गुल खान ये कैसे हुआ? गुल खान, हम चप्पल से दीवार में कील ठोक रहा था कि एक हबीस का बच्चा बोला, लाला दिमाग इस्तेमाल करो। जो बीवी खूबसूरत थी और शोहर काला था। बीवी बोली, हम दोनों जानती हैं। शोहर, वो कैसे? बीवी, तुम मुझे देखकर शुक्र अदा करते हो और मैं तुम्हें देखकर तौबा तौबा करती हूँ। हंसना मना है। एक आदमी की साइकिल गुम हो गई तो वो लोगों को मिठाई खिलाने लगा। लोगों ने उससे खैरियत पूछी कि क्यों भाई, तुम्हारी तो साइकिल गुम हो गई है, तुम मिठाई खिला रहे हो। ये तो साइकिल गुम हुई है, अगर मैं साइकिल पर होता तो मैं भी गुम हो जाता। जो 1 साल से मैं शादी के लिए जो वजीफा पढ़ रहा था, अब जाकर पता चला वो तो सऊदी अरब का कौमी तराना है। हंसना मना है। टीचर स्टूडेंट बच्चे से, बेटा तुम्हारी मम्मा का क्या नाम है? बच्चा, उनका नाम डार्लिंग है क्योंकि पापा हर वक्त उन्हें इस नाम से पुकारते हैं। टीचर, वाह जबरदस्त, लेकिन उनका पूरा नाम क्या है? बच्चा, मेरा ख्याल है कि मम्मा का पूरा नाम है सॉरी डार्लिंग। हंसना मना है। मियाँ बीवी के बीच झगड़ा हुआ। झगड़े के दौरान शौहर ने एक जुमला कहा जिससे झगड़ा ही खत्म हो गया, खूबसूरत हो तो इसका मतलब तुम कुछ भी बोलोगी। उसके बाद बीवी ने कुछ कहा ही नहीं और चाय के साथ पकौड़ों से भी नवाजा। हमें बीमारी से लड़ना है, बीमार से नहीं। लतीफों की दुनिया। चर्सी क्लास में हंस रहा था। लड़की, स्टैंड अप, कौन हो तुम? चर्सी, तुम कौन हो? लड़की, मैं मॉनिटर हूँ। चर्सी, तो मैं CPU हूँ।